दोस्तों, जब आप लोग दिल से काम करते हो ना, तो जितनी खुशी तब आप लोगों को होती है, शायद ही आपने कभी ऐसी लाइफ में जो है महसूस की हो। दिल से किया हुआ और नीयत से किया हुआ काम जो है, वो आपके आने वाली ज़िंदगी में और आपके काम में भी इजाफे का बायस बनता है। अगर आप काम किसी को अच्छा करके दोगे, तो ज़ाहिर सी बात है वो आपको लाज़िम जो है वो याद करेगा। देखने वाला भी कहेगा कि वाकई किसी ने जो है वो कोई काम किया है। ये कोशिश करो दोस्तों, जब भी काम करो हमेशा खलूस दिल से करो, ताकि आपका जो काम है उसमें भी बरकत हो और आपका काम जो है सब लोगों को अच्छा लगे।